हेलो नमस्ते गुड इवनिंग माई सेल्फ डॉक्टर आशीष रॉय और वाचिंग डॉक्टर आशीष यूट्यूब चैनल। जैसे कि आप लोग सबको पता है कि बारिश का सीजन है, इसमें सर्दी खांसी होना तो लाजमी है इसके अंदर। तो इसी खांसी के ऊपर में हमारा एक वीडियो है। जैसे कि अब इसमें जो खांसी की दवाई इसमें हम लोग कौन सा दवाई ले सकते हैं, तो होम्योपैथी में बहुत अच्छा दवाई है जिसका नाम है एस्पिर ड्रॉप नंबर 9। इसमें मेडिसिन कॉन्टेंट आपको हुआ ग्रामिया इपिका जिम्बर ऑफिसनलिस डाटा ओरिएंटलिस। ये दवाई कुछ इस तरह रहा। और इसका डोजेस क्या है, रेड में 10 मिनट करके आधा कप गर्म पानी में दिन में 1 से 2 बार लें, और जो बच्चे हैं 5 मिनट करके ले सकते हैं। और जो सबसे महत्वपूर्ण बात जो हर वीडियो में हम आप लोग को बताते हैं कि कोशिश करिए कि अगर आपको दिक्कत रहेगा तो कोशिश करिए कि अपने नज़दीकी किसी क्वालिफाइड ओलरी डॉक्टर से सलाह लेकर के उस दवाई का उपयोग करें, वरना ना करें। फिलहाल के वीडियो को हम समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं आपसे नए किसी वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।